भाई साहब एसी चालू तो है पर कमरे में वैसी कूलिंग नहीं हो रही जैसी पहले होती थी। जी मैम, मैं भी चेक करता हूँ, शायद फिल्टर में धूल जमी है या गैस कम हो सा। देखिए मैम, इसके फिल्टर्स का फॉल्ट भी पड़ेंगे अभी। अच्छा, क्या सफाई के बाद कूलिंग ठीक हो जाएगी और बिजली का बिल भी तो कम होगा? हाँ मैम, बिल्कुल मैम, साफ सर्विस के बाद हवा का फ्लो बढ़ जाएगा। और पुलिस ने लोड का नॉर्मल है जिससे आपका बिजली बिल भी बचेगा। लीजिए मैम, अब चेक कीजिए, एकदम बर्फीली हवा आएगी। अरे वाह, अब लग रहा है कि एसी सच में चल रहा है। बहुत बढ़िया काम किया आपने। ये मैम, अब चेक कीजिए, एकदम बर्फीली हवा आएगी। अरे वाह, अब लग रहा है कि एसी सच में चल रहा है। बहुत बढ़िया काम किया आपने। धन्यवाद।